মনোনয়নপত্র জমা দিলেন হাওড়া সদর লোকসভা কেন্দ্রে তৃণমূল কংগ্রেস প্রার্থী পশুন বন্দ্যোপাধ্যায় মঙ্গলবার দুপুরে তিনি জেলাশাসক দপ্তরে তার মনোনয়নপত্র জমা দেন উপস্থিত ছিলেন মন্ত্রী অরূপ রায় মন্ত্রী মনোজ তিওয়ারি সহ অন্যান্যরা পশুন বন্দ্যোপাধ্যায় বলেন বিজেপি চক্রান্ত করে আমাদের বিরুদ্ধে বিভিন্নভাবে অপপ্রচার চালাচ্ছে আমাদের দল একটা পরিবারের মতন প্রায় দেড় মাস হয়ে গেল প্রচারে সর্বত্র সাড়া পাচ্ছি দীর্ঘদিন পর আমি সাংসদ হিসেবে যে সতেরো কোটি টাকা পেয়েছিলাম তার সংসদ তহবিলে সেই টাকা আমি উন্নয়নের কাজে ব্যয় করেছি আমার প্রশ্ন ওদের যে আঠেরো জন বাংলা থেকে সাংসদ ছিলেন তারা সতেরো কোটি টাকা দিয়ে কি উন্নয়ন করেছেন তার হিসাব দিন হাওড়া থেকে চন্দন রিপোর্ট এসকে কে নিউজ আপডেট

ये तो बेकार है बेकार बेकार बात बोलते हैं हम चाहते नहीं सब बात करने के लिए वो लोग पागल हो गया पूरा पागल हो गया <coughs> एकदम मर गया नहीं पहले पागल हो गया। हर टाइम हर कुछ बोलने शुरू करते हैं हम इसीलिए इसको बात ही नहीं करते। वो कोई पार्टी ही नहीं वो क्या लड़ाई करेंगे खाली बड़ा बड़ा बात आदमी लेके घूमते हैं चलते हैं मना करते करते वो करते कभी बोलते कुसुम मैं जी सोते कभी बोलते वो करते है क्या इसके साथ बात करना चाहे नहीं हम कभी बोलते ही नहीं अच्छे ही लगते नामांकन दा <laughs> अपना दाखिल पास में हमारा सबसे बड़ा भाई है हमारा वो है इधर में कैलाश भी है और भी थे सब कुछ थे हम लोग हमारा बोलना हैं कि हम लोग को पार्टी पार्टी नहीं हम लोग को पार्टी नहीं वो लोग हम लोग परिवार है हम लोग को परिवार हावड़ा में जैसे चले अभी अभी कोई जीतने से हम लोग ही जीतेंगे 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 चल। हम बताए इस तरह से तैयारी नहीं देखिए मेरे नेतृत्व में नहीं हमारे सब कोई का एक कमेटी था वहाँ पे अरूप भद्दा भी थे हमारे जितने भी जिला के पद अधिकारी लोग हैं वो लोग भी इंक्लूड थे तो बहुत अच्छा लग रहा है इतने कम उम्र में एक इतना बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी मिला है और हमारे सांसद अब ऑलरेडी तीन तीन बार सांसद रह चुके और 100 परसेंट हम लोग श्योर है कि हम हमारी जीत होने वाली है क्योंकि हम लोगों ने काम किया है ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने जो बोला है वो नहीं किया ऐसा नहीं वो लोग सिर्फ बीजेपी पार्टी कर सकता है क्योंकि 2014 से लेके अगर आप दो तक देखेंगे बीजेपी का जितने भी उन लोगों ने वादा किया एक भी वादा पूरा नहीं किया और दूसरे तरफ अगर हमारी राज्य सरकार जो है ममता बनर्जी के नेतृत्व में जिस तरह से उन्होंने जो जो वादा किया सब पूरा किया हम लोग की अजीत निश्चित है धन्यवाद